हेलो। हाँ मालिक, वो। हाँ भाई, बोल क्या हुआ। थोड़ी सी गलती हो गई, वो नींद लग गई थी। अरे मैं अभी अपने रिश्तेदार के पास आया हूँ, बाद में बात करूँ क्या। नहीं, वो गाड़ी पलट गई है मालिक। क्या? अरे कैसे हो गया यार, कहाँ पे गाड़ी पलट गई है। अरे मालिक, यही हाईवे में पलट गई है मालिक। गाड़ी ठीक है ना? घबराइए मत, मैं ठीक हूँ। अरे तुम बात कर रहे हो तो ठीक ही होंगे ना। ये बताओ, गाड़ी ठीक है ना? गाड़ी को हुआ तो नहीं? अरे मालिक, पैसा और क्रेन भिजवा दीजिए। अरे यार, ट्रक पलटा दिया रे। आज तो पूरा दिन खराब कर दिया।